तो गाइस ये है महिंद्रा बोलेरो SLX। तो फिर इसका आगे का लुक्स देखो, ऐसा है। इसको पूरा रिपेयरिंग करने वाला है, यानी इसका लुक्स पूरा चेंज करने वाला है। फुल बॉडी पेंट करेगा इसका वगैरह सब कुछ। और पीछे का डोर बेड देखो, आहा हा, हालात पूरा खराब हो गया है। तो इसका सीट कवर देख सकते हो अभी कैसा है। और फिर इसका टॉप रूफ देखो कितना गंदा हुआ है। ये सब नया डालने वाला है, मतलब हम लोग जितना सके उतना उसको क्लीन करेगा, और अगर नहीं हुआ तो चेंज भी कर देगा। सो आप लोग ने सब तो देख लिया, तो अपनी वीडियो में बने रहो। इसको रिपेयर करने का बाद कैसा होगा, लेट्स गो। ये नया सोकर डाल रहा है, इधर फुल सस्पेंशन बना रहा है। और इसमें भी नया शक्कर है, और बोल जन वगैरह सब चेंज करने वाला है। पूरा सस्पेंशन खोल दिया है इस बोलेरो का।